الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قابل ست تكريم معزز علماء کرام بزرگان محترم اور عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں قرآن کریم کی شکل میں ایک بہت عظیم دولت سے نوازا ہے۔ اتنا بہترین کلام اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے کہ جو خود اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے نکلا ہے، اور یہ صرف اس امت کے لیے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے زمین اور آسمان کے ایک ہزار بنانے سے 1000 سال پہلے سورہ طہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی۔ فرشتوں نے جب سورہ طہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت کو سنا تو فرشتوں نے 3 جملے فرمائے اس وقت، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات امت تک پہنچا دی، حالانکہ اس وقت آسمان اور زمین بھی نہیں تھے، تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انسان بھی نہیں ہو سکتے۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بذریعہ وحی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے آسمان و زمین کے بنانے سے پہلے 1000 سال پہلے جب سورہ طہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی تو فرشتے یہ کہتے تھے۔ فرشتوں نے کہا کہ کتنی بابرکت ہوگی وہ امت کہ جن پر یہ قرآن، یہ سورتیں اتاری جائے گی۔ دوسری بات کہیں کتنے بابرکت ہوگے وہ سینے جن کے سینوں میں یہ قرآن محفوظ رہے گا، اور تیسری بات فرمائی کہ کتنے مبارک ہوں گی وہ زبانیں جن سے یہ قرآن کی تلاوت کی جائے گی۔ قرآن کا اندازہ تو اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ساری کائنات مخلوق ہے، یہاں تک کہ فرشتے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق، انبیاء بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق، آسمان، زمین، چاند، سورج، ستارے، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق۔ ساری کائنات میں صرف ایک چیز ایسی ہے جو اللہ کی مخلوق نہیں ہے، وہ قرآن ہے۔
कुरान अल्लाह की मखलूक नहीं है, वो खुद अल्लाह तबारक व ताला की जात से निकला है कुरान, जिसको कलामुल्लाह कहते हैं। इतनी अजीम किताब अल्लाह तबारक व ताला ने हमको अता फरमाई है। अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से तफसीर कुरान में इस बात को नकल किया है कि मामूनुर रशीद के जमाने में एक आलम ये था कि हर साल वो बड़े बड़े लोगों को जमा करता था और हर मजहब वाले आ करके अपने मजहब के मुतालिक लेक्चर दिया करते थे। तो मामूनुर रशीद ने जब ये प्रोग्राम रखा तो उस प्रोग्राम में अलग अलग किस्म के लोग आए। एक यहूदी आया जिसकी शक्ल से ही वो मुमताज और अलग नजर आ रहा था। उसने अपने मजहब के मुतालिक बेहतरीन लेक्चर दिया। जब वो जाने लगा तो मामूनुर रशीद ने कहा कि आप इस्लाम कबूल कर लें, इस्लाम में दाखिल हो जाएं। तो उसने कहा मैं इस्लाम में दाखिल होना नहीं चाहता। वो बंदा चला गया। जब एक साल खत्म हुआ, दूसरी मर्तबा ये मजलिस मुनाकिद हुई, हर मजहब के लोग वहां पर आए, अपना लेक्चर देने लगे। ये यहूदी भी उस वक्त मजलिस में आया, अब इस्लाम के बारे में लेक्चर दे रहा है, इस्लामी फिका और मसाइल के बारे में वो अपना कलाम बोल रहा है। जब मामूनुर रशीद ने इस्लाम के मुतालिक इसका लेक्चर सुना तो उस वक्त मामूनुर रशीद ने कहा, जिस वक्त मैंने आपको कहा था उस वक्त तो आप इस्लाम में दाखिल नहीं हुए, आखिर क्या वजह थी कि एक साल के बाद आप आ रहे हैं तो इस्लाम में दाखिल होकर के आए। तो वह बंदा कहता है, असल में मैं जब यहां से गया तो मैं बेहतरीन कातिब हूं, मैं लिखना बहुत अच्छी तरह जानता हूं, तो मैंने तौरात को लिखा अपने हाथों से। 3 नुस्खे मैंने तैयार किए तौरात किताब के, अलग अलग नुस्खे तैयार किए और उसमें मैंने अपनी तरफ से तब्दीली कर डाली, उसमें बदल डाला। बदल करके यहूदियों के पास जाकर के मैंने वो तौरात को बेचा तो उन्होंने बहुत जल्दी इसको खरीद लिया और मैं बेच करके आ गया। फिर मैंने इंजील को भी इसी तरह लिखा और 3 नुस्खे इंजील के तैयार किए और इंजील में भी मैंने रद्दो बदल और तब्दीली कर दी अपनी तरफ से, और बदल बदल करके ये इंजील लेकर के मैं ईसाइयों के पास पहुंचा, इन्होंने भी ये 3 नुस्खे बड़ी आसानी के साथ खरीद ली। अब कुरान करीम की बारी आई तो मैंने कुरान करीम के 3 नुस्खे तैयार किए अपनी तरफ से, कुरान में भी मैंने रद्दो बदल कर दिया, तब्दीली कर दी, और ये 3 नुस्खे लेकर के मैं मुसलमानों के पास पहुंचा बेचने के लिए। तो मुसलमानों के पास जब ये कुरान के नुस्खे पहुंचे तो देखते थे और कहते थे कि इसमें तो रद्दो बदल हुआ है, कुरान करीम बदला जा चुका है, चुनांचे मेरा एक नुस्खा भी किसी ने नहीं खरीदा। मेरा यकीन हो गया कि ये कुरान वाले झूठे नहीं हो सकते, ये सच्चा और पक्का मजहब है। उसके बाद मैंने इस्लाम को कबूल कर लिया और इस्लाम के बारे में मैंने तालीमात हासिल की और आज मैं इसी तरह इस्लाम की तालीमात के बारे में बोल रहा हूँ। तो ये कुरान अल्लाह तबारक व ताला ने अता किया। कुरान की वजह से आसमानों पर जो शैतान जाते थे, जिन्नात जाते थे, उनका दरवाजा आसमानों से बंद हो चुका। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेअसत और नबी बनाने से पहले आलम यह था कि जिन्नात और शैतान आसमान पर जाते थे और फरिश्ते जो बात करते थे अल्लाह के पैगाम की, तो वो बातों को वो फरिश्ते, वो शैतान और वो जिन्नात सुन लेते थे और सुन करके वो लोग दुनिया में आकर के अपने मौतकिदीन को बतला देते थे और ये लोग क्या करते थे, इसको लोगों में फैला देते थे। तो शैतान और जिन्नात आसमानों तक पहुंचते थे, फरिश्तों की बातें सुनते, उसमें झूठ मिलाते और मिला करके ये लोग दुनिया वालों को कहते, दुनिया वाले इसको झूठ के साथ फैला देते थे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बैसत हुई, आपको नबी बनाया गया, आसमान के दरवाजे लॉक कर दिए गए, बंद कर दिए गए, अब कोई शैतान और कोई फरिश्ता आसमान पर नहीं जा सकता, कोई शैतान और कोई जिन्नात आसमान पर नहीं जा सकता।
जब ये बात जिन्नतों में होने लगी कि अब तो आसमान पर हम जाते नहीं, चुनांचे अगर कोई जाने की भी कोशिश करता है तो वहां से उनको सितारा मारा जाता है और वो वहां पर भस्म हो जाता है, कोई कोशिश भी नहीं कर सकता। तो वो लोग निकले कि चलो देखते हैं आखिर हमें क्यों रोका गया, आसमान की तरफ हम क्यों नहीं जा सकते। तो वो लोग निकले, निकलते निकलते जब ढूंढते ढूंढते वो लोग पहुंचे मक्कतुल मुकर्रमा, मक्का में जाकर के उन्होंने कुरान करीम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जबान अथहर से कुरान सुना। तो वो सुनने के बाद कहते इन्ना समिअना कुरआनन अजबा, कि जब ये कुरान के हमने सुना अजीब किस्म का, यही वो कुरान है जिस कुरान की वजह से हमें आसमान से रोक दिया गया और वहीं पर वो इस्लाम में दाखिल हो गए। और अपने लोगों को जाकर के कहते हैं कि इस कुरान की वजह से हमें आसमान से अब रोक दिया गया, चुनांचे कुरान में कोई मिलावट नहीं हो सकती, बिल्कुल साफ शफाफ एक नुक्ता भी अंदर तब्दील नहीं हो सकता और कयामत तक ये चीज रहेगी कुरान करीम की। ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से कुरान का एजाज है। सहाबे किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम कुरान करीम आने से पहले उन लोगों की हालत ये थी कि एक एक लड़ाई पर सालों गुजर जाते थे। अगर कोई जानवर को पानी पिला देता तो अपने जानवर से पहले तो सालों उस लड़ाई में गुजर जाते, लेकिन जब कुरान करीम उनके पास आ चुका तो गजवे बदर का मौका है, वहां पर एक साथी ने शहीद मरते मरते अपने साथी से पानी तलब किया, तो पानी देने के लिए जब वह पहुंचा तो बाजू वाले ने कराह करके कहा कि मुझे पानी चाहिए, अब कहा कि इशारा किया कि उसको पहले पिला ले। जब वो वहां पिलाने के लिए गया तो तीसरे साथी ने पानी मांग लिया, तो ये पानी फिरता रहा लेकिन अपने साथी से पहले उन्होंने पानी नहीं पिया। कुरान आने पर यह तब्दीली हो चुकी, पूरी दुनिया में जहालत वाली कौम ये थी, मुर्दार खा लेते थे, मूर्तियों के सामने झुकने वाले ये कौम थे। जब कुरान आया तो ऐसी हिदायत पर आए कि अल्लाह तबारक व ताला ने रज़ियल्लाहु अन्हुम वरदू अन का मुज़दा तो सुना दिया, लेकिन बड़े से बड़ा कुतुब और अब्दाल भी अदना दर्जे के सहाबी के मकाम तक नहीं पहुंच सकता। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह से एक आदमी ने पूछा कि उमर इब्न अब्दुल अजीज अफजल हैं या हजरत मुआविया अच्छे हैं। उमर इब्न अब्दुल अजीज के बारे में क्यों पूछा, कहा कि उमर इब्न अब्दुल अजीज ने दुनिया में वो इंसाफ कायम किया था कि उनका इंसाफ मशहूर इस तरह हो गया था कि हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ उनको कहते थे कि ये उमर सानी है, वो रोजे रखते थे और बड़े नेक दिल इंसान गुजरे। तो कहा कि मुआविया, क्योंकि मुआविया से कुछ गलती इज्तिहादी हो गई थी अपनी सोच के एतबार से, तो कहा मुआविया अफजल के हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज अफजल। तो हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि मुआविया जिस घोड़े पर सवार हो जाएं और वो घोड़ा चल रहा हो और घोड़े को जो धूल उड़ करके घोड़े की नाक में लगती है और नाक में से वो धूल निकाल ले, उस धूल का मुकाबला भी हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज से नहीं हो सकता। सहाबा का मकाम इतना बड़ा है जिसको शायर कहता है उतर कर हिरा से सुए कौम आया के एक नूस कहे की मिया साथ लाया, वो बिजली का कल का था या सोते हादी अरब की जमीन जिसने सारी हिला दी। एक कुरान करीम ने आकर के इतनी तब्दीली कर दी कि वो लोग जो जहालत में सरदार थे अब कुरान करीम की वजह से वो लोगों में सरदार बन करके रह चुके। अल्लाह तबारक व ताला ने ये कुरान करीम हम सबको अता किया है। कुरान करीम अगर कोई बंदा हामिल हो जाता है, कुरान की एक आयत को पढ़ लेता है तो बातिल उसके नजदीक तक आ नहीं सकता। कुरान कहता है ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फि तंजीलुम मिन हकीमिन हमीद, आगे से पीछे से बातिल उसको सता नहीं सकता। कुरान करीम पढ़ने वाला,
कुरान करीम हाफिज होने वाला उसको तीन इनाम मिलते हैं। पहला इनाम उसको अल्लाह तबारक व ताला की नजदीकी मिल जाती है, दूसरा इनाम उसको नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुशाबहत मिल जाती है, उनके जैसा हो जाता है, और तीसरी बात यानी कुरान, नबी कुरान पढ़ते थे तो कुरान पढ़ने वाला ये नबी हाफिज कुरान तो ये भी हामिल कुरान, मुशाबहत इस एतबार से नबी के साथ हो जाती है। और तीसरा इनाम ये कि बातिल उसके पास भटक नहीं सकता। अल्लामा रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि कुरान करीम की एक आयत अगर तिलावत कोई बंदा कर लेता है तो फितना उसके नजदीक नहीं आ सकता। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? तो उन्होंने मिसाल से समझाया कि अगर 100 चूहे हो, 100 चूहे, तो चूहे तो रहते हैं, अपना काम करते रहते हैं, लेकिन अगर एक बिल्ली आकर के म्याओ कर दे तो वो 100 चूहे भाग जाएंगे दुम दबा करके, और बिल्ली के पास खड़े भी नहीं रह पाएंगे। तो जब एक बिल्ली में ये पावर और ये ताकत है कि चूहे भाग जाते हैं, तो कुरान करीम की एक आयत में वो पावर है कि बातिल उसके नजदीक तक लड़खड़ा भी नहीं सकता, आ भी नहीं सकता। तो अगर बातिल का मुकाबला है तो ऐसे वक्त में कुरान करीम को अपने लिए लाजिम पकड़ें, कुरान से ये राब्ता ज्वाइन करें। ये तो दुनिया में एजाज है, कल कयामत के दिन कुरान करीम अगर किसी ने पढ़ लिया, हाफिज कुरान हो गया, इससे अपना ताल्लुक जोड़ दिया बंदे ने, तो कल कयामत के दिन रब्बुल आलमीन मैदान महशर में सदर कौन होगा? सदर जलसा अल्लाह तबारक व ताला की जाते गिरामी। आज दुनिया में अगर कोई हाफिज होता है तो सदर बनाए जाते हैं और आकर के बाकायदा दस्तारबंदी होती है, फैती पहनाई जाती है, सनद दी जाती है। कल कयामत के दिन सदर रब्बुल आलमीन की जात, फरिश्ते उसके मुआविन और सारी कायनात मुसलमान गैर मुस्लिम जिन्नात सब कुछ वहां पर मौजूद। अल्लाह तबारक व ताला कुरान हाफिज होने वाले के बाप को ऐसा ताज दे देंगे कि जिस ताज की वजह से पूरा महशर चमक जाएगा। एक ताज खाली कुरान के एजाज में इतना दिया जाएगा कि पूरा महशर चमकेगा। बात यहीं पर बस नहीं कि ये तो उसके बाप का मकाम है, कुरान करीम अगर जो हाफिज हुआ है वो जन्नत में पहुंचेगा। अल्लाह तबारक व ताला फरमाएंगे इर्तकी के तू चढ़ता जा, वरतिल कुरान, कुरान को पढ़ता जा और तू दर्जे जन्नत के चढ़ता जा। फइन्नक तुरत्तलु फिद्दुनिया, जैसा कि दुनिया में तो कुरान को तिलावत किया करता था। यहीं पर बात बस नहीं, एक हाफिज कुरान ऐसे 10 आदमियों को जहन्नम से निकालेगा जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी। ये कुरान करीम का एजाज है। इतनी बड़ी दौलत अल्लाह तबारक व ताला ने हमें कुरान करीम की शक्ल में अदा की है, लेकिन कुरान करीम के बारे में हमारी इतनी बेपरवाही है कि आज जलील और खार हम होते जा रहे हैं। वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर, अल्लामा इकबाल कहते हैं वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर, यानी बड़ी इज्जत वाले थे जमाने में मुसलमान होकर, हम खार हुए तारीके कुरान होकर, यानी हम जलील हो चुके कुरान को छोड़ करके। आज बहुत ज्यादा कुरान करीम से बेतवज्जुगी, और इतनी बेतवज्जुगी कि अब रमजान करीब आ रहा है तो कितनी तवज्जो है वो हम देखेंगे कि अगर गाने की महफिल में बैठे हैं तो बड़ी तवज्जो से सुनते हैं, अगर पिक्चर देखने के लिए बैठे हैं तो एक एक लम्हा उसका देखेंगे, अगर मैच देखने के लिए बैठे हैं तो एक एक बॉल देखेंगे, अगर कैच किसी की विकेट गई या छक्का गया तो अगर वो छूट गया तो रिप्लाई होगी तो उसको बराबर देखेंगे कैसे कैच पकड़ा। लेकिन कुरान करीम की आयतें छुट्टी जा रही है और नमाज पढ़ने वाला पीछे बैठा हुआ है। इमाम जब रुकू में जाएगा तो अब बंदा जाएगा कि चलो कुरान करीम हो चुका, अब मेरी नमाज में खत्म करो। ये इतनी बेपरवाही कुरान करीम के साथ। हजरत अल्लामा महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक लिखा है कि वो एक मर्तबा गांव में मेहमान बनकर के गए। महमूद गजनवी मेहमान बनकर के पहुंचे, वहां जाकर के उनको एक कमरा दिया गया आराम करने के लिए कि रात आप यहां पर आराम करेंगे। वहां पहुंचे, कमरा बंद किया तो देखा कि एक ताक में, एक कबात में कुरान करीम है।
तो महमूद गजनवी कहते हैं कि कुरान सामने था तो मुझे दिल में एहसास हुआ कि ये कुरान है, और कुरान की वजह से कुरान सामने और मैं सो जाऊं ये अच्छा नहीं लगता। जिस कमरे में कुरान हो वहां पर सोना मुझे अच्छा नहीं लगता। यहां तो ताक में कुरान पड़ा है, अदब। उन्होंने ये कहा कि मैंने दिल में सोचा कि कुरान करीम को मैं दूसरे कमरे में रख दूं फिर मैं सो जाता हूं। जब महमूद गजनवी का इंतकाल हुआ तो किसी ने ख्वाब में देखा कि बादशाह क्या गुजरी, किस अमल पर तेरी मगफिरत हुई। तो महमूद गजनवी अपना वाक्या सुनाते हैं कि फिर मैंने दिल में सोचा कि कुरान उठा करके मैं दूसरे कमरे में रख लूं और मैं सो जाऊं, तो मेरे दिल ने गवारा नहीं किया कि मेरे सोने के लिए मैं कुरान की कुर्बानी दे दूं, कुरान को दूसरे कमरे में रख दूं, ये हो नहीं सकता। तो मैंने रहने दिया, रात भर मैंने जाग करके निकाल दी कुरान करीम के सामने कि मैं नहीं सो सकता, कुरान है, मेरे रब का कलाम है। इस अजमत के मैं साथ सोया, अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे बुलाया और कहा कि महमूद तूने मेरे कुरान का इतना इकराम किया, आज इस इकराम की वजह से मैं तेरी मगफिरत कर देता। तो कुरान करीम जैसी अजीम शान दौलत अल्लाह तबारक व ताला ने दी है। आने वाला महीना जिसका भी रब्त कुरान करीम के साथ बड़ा है, क्योंकि कुरान करीम रमजान में उतरा है और कुरान ने खुद इसकी वजाहत की है, शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। के रमजान का महीना के जिसमें कुरान उतारा गया, कुरान का ताल्लुक रमजान से इतना ज्यादा कि रमजान शुरू होते ही तरावी शुरू हो जाती है और कुरान का दौर शुरू हो जाता है। तो पहला सबक तो हमारे लिए, बातें तो बहुत सारी हैं, वक्त हो चुका है, लेकिन खुलासा ये कि हम कुरान करीम से अपना ताल्लुक मजबूत करें, कुरान करीम को शबो रोज पढ़ें, उसकी तिलावत करें, कुरान करीम से नफरत न करें कि कुरान करीम हो रहा है तो हम अपनी गफलतों में रहते फिरें, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि घरों में कुरान की तिलावत होनी चाहिए। कुरान करीम कितनी अजीम चीज है, इसकी एक सूरत पर रब्बुल आलमीन मगफिरत कर देते हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचे, वहां पर एक सहाबी कूबा में नमाज पढ़ा रहे थे, और नमाज पढ़ाते तो वो हर नमाज में कुल हुवल्लाह, हर रकात में कुल हुवल्लाह की सूरत पढ़ते थे, हर रकात में कुल हुवल्लाह की सूरत पढ़ते थे, क्योंकि तीन मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ने का सवाब होता है एक कुरान के बराबर। तीन मरतबा अगर कोई बंदा कुरान पढ़ लेता है तो उसके एक कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है। एक सहाबी कुरान पढ़ रहे थे, नमाज पढ़ा रहे थे, तो नमाज में एक रिवायत में यह है कि वो जब सूरह फातिहा पूरी करते तो पहले कुल हुवल्लाह की सूरत पढ़ते फिर कोई सूरत को मिलाते। एक रिवायत में यह है कि वो पहले कोई सूरत पढ़ लेते ने बाद में कुल हुवल्लाह की सूरत हर रकात में पढ़ा करते थे। तो लोगों ने कहा कि आप ये क्या करते हैं, आपको एक काम करें, कुल हुवल्लाह हर रकात में पढ़ते हैं, आप बंद कर दें इसको। कहा कि मैं तो ऐसी नमाज पढ़ाऊंगा, आपको पढ़ना है तो पढ़ो वरना मैं इमामत नहीं कराता। अब लोगों ने देखा कि इससे अच्छा आदमी तो है ही नहीं, हम तो नमाज इसी के पीछे पढ़ेंगे। तो लोगों ने कहा कि आप ही नमाज पढ़ाइए, हम कुछ नहीं कहते। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कूबा तशरीफ ले गए। एक मरतबा कूबा पहुंचे तो लोगों ने जाकर के नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने बात रखी कि जो हमारे इमामत करने वाले सहाबी है वो तो हर रकात में कुल हुवल्लाह पढ़ते हैं। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बुलाया, पूछा कि आप क्यों ऐसा करते हैं, हर रकात में कुल हुवल्लाह क्यों पढ़ते हैं? तो कहा कि कुल हुवल्लाह से मुझे बहुत मोहब्बत है, इसलिए मैं हर रकात में कुल हुवल्लाह पढ़ता हूं। तो कहा कि ये मोहब्बत आपको जन्नत में पहुंचा देगा। असल में इसमें कुल हुवल्लाह की जो सूरत है, कुल हुवल्लाह की सूरत में नरा तौहीद पड़ा है, खालिस तौहीद है। कुल हुवल्लाहु अहद, कहो अल्लाह एक है। अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, न उसने किसी को जना न वो जना गया, आगे भी नहीं पीछे भी कोई नहीं। अल्लाह की न औलाद है न कोई बाप है न माँ बाप है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसका कोई शरीक नहीं, वो वाहिद तनहा है। तो ये सूरत खालिस तौहीद है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इतनी सूरत पर एक तीन मर्तबा पढ़ने पर पूरे कुरान का सवाब आखिर क्यों? लोगों ने अलग अलग वजाहतें भी लिखी है। तो इस पर एक बात ये भी लिखी है, इसमें खालिस तौहीद बड़ा पड़ा है,
कि इस वजह से इतना बड़ा सवाब है। लिहाजा अगर हम फारिग भी बैठे रहे तो कम से कम कुल हो अल्लाह की सूरत को पढ़ते रहे, कुल हो अल्लाह अहद, इस नीयत से कि मेरा अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। बातें तो कुरान पर बहुत सारी हैं, वो इंशाअल्लाह आइंदा अल्लाह तबारक व ताला हमें कुरान पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए और कुरान की शबो रोज रात दिन तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।